الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أكرموا أصحابي فإنهم خياركم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے جو یاد مصطفیٰ سے دل کو گرمایا نہیں کرتے ابو بکر و عمر عثمان و حیدر پھول ہیں ان کے اور ان کے پھول صحرا میں بھی مرجھایا نہیں کرتے میرے انتہائی محترم مکرم دوستو بزرگو بھائیو قریب اور دور سے شہروں اور دیہاتوں سے تشریف لانے والے میرے عظیم دوستو اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی حاضری قبول فرمائے میں کلمات تشکر میں زیادہ وقت ضائع نہیں کروں گا عزیز القدر محترم حضرت مولانا سید محمد شاہ جرار صاحب اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو اور ان کے رفقا کو جزائے خیر عطا فرمائیں جنہوں نے خوبصورت محفل سجا دی پروردگار عالم اس گلشن کو تا قیام قیامت آباد رکھیں میرے سامنے عنوان بہت لمبا ہے وقت مختصر ہے میں اگر یہ کہوں تو غلط نہیں ہوگا یہ خطابت جچانے سنانے کا ٹائم نہیں خطابت چکھانے کا ٹائم صحیح کہہ رہا ہوں بولے آپ یہ خطابت سنانے کا ٹائم نہیں چکھانے کا ٹائم ہے میں دو چار باتیں اپنے دوستوں کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں آغاز کرتے ہیں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست بجائے موبائل سکرینوں پر توجہ کرنے کے تھوڑا سا مجھے توجہ دے دیں گے میں کھل کر اپنی دو چار باتیں انشاءاللہ عرض کر دوں گا کہیں سبحان اللہ نہیں نہیں اور بھی اونچی آواز سے آپ اپنا وزن بھی اور اپنے سبحان اللہ کا وزن بھی اگر ترازو میں رکھیں تو پتہ چل جائے گا کہ اس وزن والی سبحان اللہ چلے گی یا نہیں چلے گی کہیں سبحان اللہ اللہ آپ کو سلامت رکھے اور بھی اونچی آواز سے آخر تک اور بھی اونچی آواز سے میں بات کا آغاز کرنا چاہتا ہوں محفل کا عنوان ہے محفل حمد و نعت ہم کسے کہتے ہیں نعت کیا ہوتی ہے میں یہ جملہ اس لیے بولنا چاہتا ہوں ایک شاعر سے ایک آدمی کو یہ کہتے ہوئے میں نے خود سنا کہ میرے والد فوت ہو گئے ہیں میرے والد پر ایک نعت لکھ دیں جس سے پتا چلا کہ میرے بھائیوں میرے دوستوں اور میرے اہل علاقہ کو شاید ابھی یہ پتا نہیں کہ نعت جسے کہتے ہیں حمد کسے کہتے ہیں کوئی کہتا ہے نعت لکھ دو کوئی کہتا ہے حمد لکھ دو میرے بابا جان پر میرے چچا جان پر میں اپنے دوستوں سے کہنا چاہتا ہوں اگر تعریف نیلے چھت والے کی ہو تو حمد ہوتی ہے تھوڑا سا تعریف نیلی چھت والے کی ہو تو
और अगर तारीफ सब्ज गुंबद वाले की हो तो नात होती है, और अगर तारीफ मेरे नबी के कदमों में बैठने वाले सहाबा और अहले बैत की हो तो मनकबत होती है, और अगर उनके अलावा किसी भी और शख्सियत की तारीफ हो तो कसीदा होती है, और अगर किसी फौत हो जाने वाले पर कलाम लिखा जाए तो वो मरसिया होता है। मैं अपने दोस्तों से कहना चाहता हूँ, हम अल्लाह की हम्द को भी मानते हैं, हम नबी की नात को भी मानते हैं, हम सहाबा और अहले बैत की मनकबत को भी मानते हैं। मैं एक एक जुमला हम्द और नात और मनकबत के उनवान पर अर्ज करूंगा। अल्लाह तबारक व तआला वाकई तारीफ के लायक हैं जिन्होंने तमाम नेमतें अपनी मखलूक को अता फरमा दी। कौन सी नेमत है जो मेरे अल्लाह ने अपने मखलूक को अता नहीं फरमाई? परवरदिगार आलम ने इंसानों को उन्स दिया, अल्लाह ने इंसानों को मोहब्बत दी, अल्लाह ने इंसानों को शऊर दिया, अल्लाह ने इंसानों को इलम दिया, इंसानों को आगाही दी, अल्लाह ने इंसानों को शरीयत मजहब मसलक की पहचान दी, अल्लाह ने इंसानों को वजूद दिया, अल्लाह ने इंसानों को कायनात दी, अल्लाह ने इंसानों को फसलें दी, अल्लाह ने इंसानों को नस्लें दी, अल्लाह ने इंसानों को चढ़ता सूरज दिया, चमकते चांद सितारे दिए, अल्लाह ने इंसानों को रात की तारीकी दी, अल्लाह ने इंसानों को दिन का उजाला दिया। और मैं कहना चाहता हूँ, कायनात के सखी बेशक सखावत करते हैं, कोई सखावत में दिरहम देता है, कोई सखावत में दिनार देता है, कोई सखावत में माल देता है, कोई सखावत में गल्ला देता है, कोई सखावत में करंसी देता है, कोई सखावत में रकबे देता है, कोई जमीने देता है, कोई जदादे देता है। और मैं अपने अल्लाह की तारीफ किस तरीके से करूं जिसने मखलूक को जहां तमाम नेमतें अता फरमाई वहां मेरे रब ने मखलूक को अपना महबूब भी अता कर दिया। सारी चीजें देखकर एक ही महबूब था जिसे मोहम्मद रसूलुल्लाह कहा जाता है, अल्लाह ने वो महबूब भी अपनी मखलूक की झोली में डाल दिया। वो तारीफों के लायक है जिसने इतनी बड़ी हस्ती हमें उठाकर अता फरमा दी। मैं अपने दोस्तों से कहना चाहता हूँ, फिर उस महबूब के सदके हमें क्या कुछ मिला? मैं बोलना चाहता हूँ, अल्लाह तबारक व तआला देते चले गए हैं और मेरा मोहम्मद ले लेके छुपाता नहीं, आगे बांटता चला गया है। बोलो बोलो, मेरे प्यारे नबी की तारीफ भी थोड़ी सी साथ हो जाए। अल्लाह देते नजर आते हैं, मोहम्मद बांटते नजर आते हैं, अल्लाह अता करते नजर आते हैं, मोहम्मद तकसीम करते नजर आते हैं, अल्लाह अता करते नजर आते हैं, मेरे पाक मोहम्मद सखावत करते हुए नजर आते हैं। मैं अपने दोस्तों से कहना चाहता हूँ, अल्लाह तबारक व तआला ने मेरे प्यारे पैगम्बर को तौहीद दी, नबी ने तौहीद सहाबा को दी, अल्लाह ने प्यारे पैगंबर को रिसालत दी, रिसालत की खबर मेरे नबी ने सहाबा को दी, अल्लाह ने नबी को नमाज दी, नबी ने नमाज सहाबा को दी, अल्लाह ने नबी को रोजा दिया, रोजा नबी ने सहाबा को दिया, अल्लाह ने नबी को हज दिया, नबी ने हज सहाबा को दिया, अल्लाह ने नबी को उमरा दिया, नबी ने उमरा सहाबा को दिया, अल्लाह ने नबी को कुरान दिया, नबी ने कुरान सहाबा को दिया, अल्लाह ने नबी को हिकमत अता फरमाई, दानाई अता फरमाई, पैगंबर ने हिकमत और दानाई यारों को अता फरमाई, रब ने सदाकत दी, मोहम्मद ने आगे दी, रब ने अदालत दी, मोहम्मद ने आगे दी, रब ने सियासत दी, मोहम्मद ने आगे दी, रब ने शराफत दी, नबी ने आगे दी, रब ने शुजाअत दी, नबी ने आगे दी, रब ने तकवा दिया, नबी ने आगे दिया, रब ने बसीरत दी, नबी ने आगे दी, रब ने शर्मो हया दिया, मेरे मोहम्मद ने आगे दिया। जो कुछ अल्लाह तबारक व ताला मुस्तफा को देते नजर आते हैं मेरा मोहम्मद उम्मत में बांटता नजर आता है। ये रब की तारीफ है और मेरे मोहम्मद ने अपने पास रखने की बजाय अपने यारों में बांट दिया, ये मेरे मोहम्मद की तारीफ है।
कोई चीज है आज तुझे कोई तोहफा दे गिफ्ट दे, मैं छुपाता फिरता हूँ, मैं केस में बटवे में गाड़ी में मैं छुपाता फिरता हूँ, किसी और को पता ना चल जाए कि मुझे 1,00,000 रुपया तोहफे में मिला है। मैं उस नबी पे सदके ना जाऊं, अल्लाह तबारक व तआला ने बारिश के कतरों से ज्यादा रहमतें बरसाई। और मेरी अम्मा आयशा फरमाती हैं, जिस रात मेरा मोहम्मद दुनिया से रवाना हुआ, चराग में तेल डालने के पैसे भी मेरे पास नहीं। जो कुछ रब ने दिया मेरे मोहम्मद ने सहाबा में बांट दिया। अबू बकर को सदाकत कौन सी मार्केट से मिली? मेरे नबी के पास सदाकत थी तो अबू बकर को मिली, नबी के पास अदालत थी उमर को मिली, नबी के पास शराफत थी उस्मान को मिली, शुजात अली को मिली, सियासत मेरे मुआविया को मिली, तकवा अबू जर को मिला, मुजाहिदा सलमान को मिला, तफसीर मेरे अब्दुल्ला इब्ने मसूद को मिली, अब्दुल्ला इब्ने अब्बास को मिली। मेरे रब ने जो जो कुछ नबुव्वत की झोली में डाला वो सब कुछ सहाबा की जिंदगी में नजर आया। और मैं यहाँ कहना चाहता हूँ, सिर्फ मेरा नबी सखी नहीं, मेरे नबी ने जिनको तोहफे दिए वो भी सखी है। थोड़ा सा और भी ऊंचा मैं बात क्लोज करना चाहता हूँ। मैं अपने दोस्तों से कहना चाहता हूँ, मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जब मक्का मदीना में अपना फैज बांटना शुरू किया, अपना नूर बांटना शुरू किया, तवज्जो आखिर तक मैं वक्त के इख्तसार के पेश नजर मुख्तसर बात करना चाहता हूँ। मेरे प्यारे पैगंबर ने जब अपना नूर और अपना फैज बांटना शुरू किया, कुछ दोस्त कहते हैं ये नबी को नूर नहीं मानते। मैं तो शाह जी से भी कह रहा था साडिया मसीता ही नूर है। आप जिस जामिया में बैठे हैं ये जामिया कासमिया है, और आपके सामने जो मस्जिद है ये जामिया मस्जिद अन्नूर है। सामने चौक खत्मे नबूवत है, चौक से लेकर मस्जिद तक हर हर जगह मजहबीयत नजर आती है। मैं अपने प्यारों से कहना चाहता हूँ, उस शरीफ के ऊंचे लोगों आपसे मुखातब हूँ, अल्लाह ने सारी नेमतें पैगंबर को दी, पैगंबर ने सारी नेमतें यारों को दी, और जब मैं नबी के यारों को देखता हूँ अरब का रहने वाला है वो किला ड्रावर में क्यों सो जाए? खानदान अरब में सोया हुआ किला ड्रावर में। मैं उससे पूछना चाहता हूँ, तेरे कजन रहते थे, तेरे चाचा मामू रहते थे, आपकी खालाएं फूफियां कौन रहती थी? जवाब मिलता है, जो नेमतें मोहम्मद ने दी थी वो बांटने के लिए आए थे, जो नेमतें मोहम्मद ने दी थी वो बांटने के लिए आए थे। बलोचिस्तान के पंजकोर में मेरे नबी के सहाबा सोए, हाँ हाँ सिंध के सखर में नबी के सहाबा सोए, तेरे केपी के पिशावर में नबी के सहाबा सोए, मुल्तान के खंडरात में नबी के सहाबा सोए, तेरे खानका शरीफ के करीब में बाज़ रिवायात के मुताबिक नबी के सहाबा सोए, खैरपुर कामे वाली में नबी के सहाबा सोए। मैं उनसे पूछता हूँ, आदमी जाता है तरकबे पर, जाता है जमीन पर, जाता है मुलाजमत की जगह, और नबी के यारों तुम्हारा रकबा तो नहीं था, तुम्हारी मुलाजमत तो नहीं थी, यहाँ क्या करने आए? वो जवाब देते हैं, सदाकत मोहम्मद से मिली थी, मोहम्मद की उम्मत को बांटने आए। इस महफिल में मैं मरकजी नुक्ता यही रखना चाहता हूँ, अल्लाह ने सब कुछ दिया, मेरे पाक पैगंबर के दामन में आया, और फिर मेरे नबी ने जब बांटना शुरू किया, ये सराय की वसेब है। मैं एक बात कहना चाहता हूँ मेरे प्यारों, अपने कानों के रास्ते से दिल के दरवाजे पर दस्तक देकर मेरी बात सुनो। यहाँ गली में एक बच्चा आता है, लाची दाने उसने प्लेट में, मुंगरी में, थाली में लिए हुए होते हैं, और ऐलान कर रहा होता है, आओ लाची दाने बांटे जा रहे हैं, ले जाओ। मैं कहना चाहता हूँ, ये तो एक गली में आवाज रखती है, सिर्फ उसी गली वाला आता है, एक मार्केट में आवाज रखती है, सिर्फ उसी मार्केट वाला आता है। और तुझे पता है, जब मेरा मोहम्मद जैसा सखी बांटने के लिए बैठा, तो फिर मांगने के लिए, लेने के लिए बंदे कहां कहां से आए? फिर फारस से सलमान आया,
बोल बोल, फिर फारस से ऊंची आवाज से, फारस से सलमान आया, फिर रूम से सुहेब आया, यमन से अबू हुरैरा आया, और हबशे से मेरे नबी का काला बिलाल आया। ये नबी की सखावतें लेने के लिए आए। तू और मैं 1400 साल बाद सुन सुन के कलमा पढ़ते हैं, तवज्जो। तू और मैं 1400 साल बाद सुन सुन के कलमा पढ़ते हैं, और मैं उन पे कुर्बान ना जाऊं जिन्होंने देख देख के कलमा पढ़ा। तूने और मैंने तो सुना है कि वही आई, उन्होंने देखा था फिर कलमा पढ़ा। तूने और मैंने सुना है मोहम्मद हसीन थे, उन्होंने रुखे अनवर का दीदार करके कलमा पढ़ा। मैं अपने प्यारों से कहना चाहता हूँ, जो कुछ लेना है मेरे मोहम्मद के यारों के दरवाजे पे आ, दरबारी के पास आ, दरबान के पास आ, तुझे मालिक तक ये दरबान खुद ब खुद ले जाएगा। और मैं आखिर में एक बात अर्ज करके बात खत्म करना चाहता हूँ। ये सफरुल मुजफ्फर का महीना खत्म हुआ, रबीउल अव्वल का चांद चढ़ा। सफर के महीने में मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत का आगाज किया था, मेरे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत का आगाज किया। गार में हजरत अबू बकर सिद्दीक तशरीफ ले जाने लगे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हजरत अबू बकर ने रोका, सुने सुने ये इल्मी नुक्ता है, अपने दिल पे लिख के जाए। और मैं जिम्मेदारी से, जुरत से उलमाए देवबंद के जिम्मेदार स्टेज पर बात कर रहा हूँ, कोई हवाई खलाई बात नहीं। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने मेरे प्यारे पैगंबर को रोका, अर्ज की अल्लाह के प्यारे नबी, गार में आप पहले ना जाएं, मैं पहले जाऊंगा। आप ना जाएं, मैं, बोलो बोलो, आप ना जाएं, मैं पहले जाऊंगा। न जाने गार में क्या क्या हो, न जाने गार का माहौल क्या हो। मेरे नबी ने पूछा, अबू बकर तुम पहले जाके क्या करोगे? जवाब दिया, मैं गार को चेक करूंगा कि आपकी आमद के काबिल भी है या नहीं, आपके तशरीफ लाने के काबिल भी है या नहीं, और अगर काबिल नहीं होगी तो फिर मैं जान के टुकड़े करके इसे आपकी आमद के काबिल बनाऊंगा। मैं भी अपने दोस्तों से कहना चाहता हूँ, उस गंदी गार को मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की वजह से अबू बकर सिद्दीक ने साफ किया, अब वो गंदी ना रही, अच्छी हो गई, उसमें जो सुराख थे वो बंद किए गए, मेरे आका की आमद के काबिल बनाया गया। तब अबू बकर सिद्दीक बोले, मेरे प्यारे अब आप तशरीफ लाएं, ये गार आपके काबिल हो चुका है। मैं भी कहना चाहता हूं, अगर दिल में मेरे नबी की मोहब्बत को आप लाना चाहते हैं तो पहले दिल वाले गार में अबू बकर को ले आए। दिल वाले गार में किसको? ऊंची आवाज से किसको? आवाज नहीं आ रही, किसको? अबू बकर को ले आए। अबू बकर की मोहब्बत तेरे मेरे दिल के अंदर आएगी, अगर कहीं कोई गड़बड़ हुई तो अबू बकर की मोहब्बत में सफाई कर देनी है। फिर ये दिल जब मेरे नबी की मोहब्बत के काबिल हो जाएगा, मेरे पैगंबर की मोहब्बत भी आ जाएगी। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है, और रब्बे करीम मुझे, मेरे तमाम दोस्तों को, मेरे भाइयों को आज की इस महफिल को अल्लाह तबारक व तआला मजीद मुबारक करे, हम सब की हाजिरी अल्लाह कबूल फरमाए। मैं इन्हीं मारूजात पे अपनी बात खत्म करता हूँ। अकूलो कौली हाजा व आखिरु दावाना अनिल الحمد لله